गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हाउ आर यू। यस बच्चों, आज हम साउंड ऑफ TH रीड करेंगे आपकी बुक में पेज नंबर 20। यस बच्चों, TH साउंड ऑफ TH। यस बच्चों, कॉन्सोनेंट आपने लर्न किए थे, लर्न होंगे आपको। साउंड ऑफ क्या था उसका, थ का कॉन्सोनेंट क्या था बच्चों, TH। तो आज हम TH की साउंड रीड करेंगे। लेट्स स्टार्ट विद मी। THREE 3, THREAD thread, THUMB thumb, THIN thin, THERMOS thermos, CLOTH cloth. Phonic drill. THIN thin, THICK thick, THIGH thighs, THING thing, BIRTH birth, FAITH faith, FIFTH fifth, DEPTH depth, THIS this, THAT that, THESE these, THOSE those, SIXTH sixth, SEVENTH seventh, NINETH ninth, TENTH tenth। यस बच्चों, आपकी ये TH की साउंड कंप्लीट हो चुकी है। यस बच्चों, आपने आज इसे रीड करना है और नोटबुक में राइट करना है। थैंक यू स्टूडेंट्स, हैव ए नाइस डे।